I think you are screwed. Yeah. I think I'm delighted, you know, that you're here. Thank you.
just narrowing this to command the teachers around that. Participants which took part in the record. There were six groups divided. The crowd was divided into six groups, and that six groups were allotted different times. Different people came from different states. The team Relay was the only team in the from the South Mumbai to take part in this record. It was very difficult to set this record, but the DJ was the one who didn't let it feel as difficult. I would firstly thank our coach, Mr. Dhwanit Rele, to give us this opportunity to set this record. And the others who really led us to commit this record was our parents, who really deserve a round of applause, who supported us and motivated us at all times. I show my gratitude to the school management and principal man to stand with us all time. Thank you.
Next, I would take the prestige to call upon Father Francis Swami along with Hrushikesh Patil, Class 8 from St. Mary's School, Mazgaon, Mumbai. I think, first of all, let me say it's my pleasure and a great honor to be here in a school to encourage children for sports. I think that's what we all need over here, because sports, I think an all-round development of a child is very important, and sports plays a huge part in that. It teaches you teamwork, it teaches you discipline, it teaches you to want and strive for better goals in life and work hard for the same. So I think sports is something that all schools should promote, should have as a very important aspect of their curriculum, and I'm so happy to see it happening here in this school. And all of you as parents, all of you as teachers, and special thanks to Coach Rayleigh to have such students to make it possible to reach this level. I also must say that I felt a little nervous coming here on the mic after the way Vishakha spoke. Let us have a great round of applause for Vishakha. Darling, you're superb on the mic. I'm amazed at your confidence. Really. I think it is for all of us as elders to remember the times that we were in school. And let me tell you that when I was in school, the only time that I went on stage was when I became a tree in a school play. That's it. I was so nervous. So for all these children to accomplish so well in their fields, for Vishakha to be here and introduce everyone here in front of such a large audience, I think it's a commendable job. For all the parents who are here, even on a Sunday morning, leaving all their household duties, leaving their families and coming here to be with the children, to encourage all these children, these young stalwarts of our sports of India. I think all of y'all require a great round of applause, because y'all are the ones who would be encouraging all these little buds that will grow into flowers and make our nation proud. So I think it's a wonderful platform and something that
this school, this organization should continue, and I shall always be there for your support. Thank you so much for having me. Thank you, ma'am, for your wonderful words. Next, I would like to call upon our guest of honor, Sri N.K. Bhavna ji, who is the chartered accountant. Because I had prior commitments, but again, let me tell you, it was an honor and it has been absolutely my pleasure to be here amongst you. Thank you so much. कैसा लगा आपको आप यहाँ पे आए, क्या फील कर रहे हैं? बहुत अच्छा लगा और मैं ये कहना चाहूँगी कि ऐसे हर ऑर्गेनाइजेशन, हर स्कूल को बच्चों को प्रोत्साहन देना चाहिए, उनको ऑनर करना चाहिए, क्योंकि उनकी जो अचीवमेंट्स है वो प्रेरित हो जाती है कि आगे बढ़े, आगे और मेहनत करे और अपने गोल्स को अचीव करे. आज बहुत ज़रूरी है कि स्पोर्ट्स हर स्कूल के करिकुलम में ऐड होना चाहिए और हर बच्चे को एनकरेज करना चाहिए, क्योंकि स्पोर्ट्स एक ऐसा माध्यम है जो बच्चों को टीम वर्क, हार्ड वर्क, डिसिप्लिन और रेगुलर बिहेवियर समझाता है, जो हम आम तौर पे बच्चों को नहीं सिखा सकते, जो शब्दों में नहीं बता सकते, नहीं सिखा सकते. वो स्पोर्ट्स खुद एक माध्यम है जो सिखा देती है. आज बहुत सारे जो यूथ है वो ड्रग्स या नशा या स्मोकिंग या ड्रिंकिंग से ज़्यादा प्रेरित होती है, और स्पोर्ट्स इन सब से वही बच्चों को दूर कर लेता है बिना उनको लेक्चर दिए हुए. बिकॉज वेरी नेचुरली इफ़ यू वांट टू एक्सेल इन स्पोर्ट्स, यू कैन नॉट अब्यूज़ योर बॉडी एंड यू हैव टू टेक केयर ऑफ योर हेल्थ. सो आई थिंक दिस अ वंडरफुल वे टू एनकरेज चिल्ड्रन. थैंक यू सो मच. ये गेम है ना, लॉन्गेस्ट कुकी डंकिंग रिले करके था, तो उसमें हमको हमारा रिले टाइप की था, हमको सिर्फ बिस्किट के जैसा रिले था, हमको हमारा बिस्किट दूसरे के मिल्क कप में डुबा के हमको खाने का था, और ऐसे रिले में चलेगा 395 पीपल के साथ, 395 पीपल पार्टिसिपेंट्स थे टोटल. हमारे साउथ मुंबई से टीम रेले ही थी, अकेली टीम जिसने पार्ट लिया था ये रिकॉर्ड में, और 14 लोग हैं हम टोटल. ऑल इंडिया से कितने टीम थे, क्या आपको लगा था आप लोग जीतेंगे, किस तरह आप लोगों ने टीम वर्क, मेहनत की, क्या कह रहे थे सब लोग टीम के लोग? हमने बहुत मेहनत की, क्योंकि हमको रेस्ट भी बहुत कम मिलता था, और बहुत ये हमको रेस्ट तो सिर्फ 2 या 3 घंटे का ही मिलता था, जिसमें हमको रूम में भी जाने नहीं मिलता था, और बहुत मेहनत लगती थी हमको. हमारे कोच द्वनित रेले, उन्होंने हमारी बहुत मदद की, हमको मोटिवेट किया कि आराम से करो, थक मत जाना, और बहुत मोटिवेट किया हमको. अब जब जीत गया कैसा लगा, कैसा फील कर? हमको बहुत खुशी हो रही है कि हम लोगों ने गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया, क्योंकि ये हमारा पहली बार है जो हमको गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड मिला है. हम लोग को बहुत प्राउड फील हो रहा था, और है ना, हम लोग को ऐसा लग रहा था ये सपना है हम लोग का, और हम लोग सपना था कि हम लोग कुछ करें आगे जाके. आज यहाँ फेलिसिटेट किया गया आप लोगों को, पेरेंट्स भी हैं आप लोगों के, कैसा आपको फील हो रहा है यहाँ पे? बहुत अच्छा फील हो रहा है, और आप सब हैं तो हम लोग को भी और अच्छा फील हो रहा है, और हम लोग की बहुत मेहनत की है, आगे जाके हम और मेहनत करेंगे. मेरा नाम ध्वनित रेले है, मैं 1991 से साउथ मुंबई में स्केटिंग कोचिंग के क्लासेस चलाता हूँ. हम लोगों ने क्लास में बहुत सारी मेहनत की उनके लिए, उन लोगों को स्पीड ट्रेनिंग दी गई रोड पे, सुबह में, मॉर्निंग में, सैटरडे संडे रोड ट्रेनिंग दी गई, और उनके पास से मैंने बहुत सारे एक्सरसाइज करके लिए, और उनको माइंड प्रिपेयर किया ये वर्ल्ड रिकॉर्ड के लिए, और वो लोग सक्सेस हो गए. ये मेरे पास अंडर फाइव से लेके अंडर 14 तक के बच्चे ये रिकॉर्ड में गए थे. हम लोग टोटल टीम साउथ मुंबई से 15 जन थे. ऑल ओवर इंडिया कितने लोगों ने पार्टिसिपेट किया, क्या उम्मीद थी आपको कि ये बच्चे कामनामा कर पाएंगे? ऑल ओवर इंडिया से 395 स्टूडेंट मीन्स पार्टिसिपेंट स्केटर्स पार्टिसिपेंट किए थे, और बहुत सारी स्टेट्स आई थी, और हम लोगों के बच्चों ने सबसे अच्छा परफॉर्मेंस किया है ऐसा मुझे लग रहा है. ट्रेनिंग देते वक्त पेरेंट्स का आपको कितना सपोर्ट मिला, और अब जीतने के बाद क्या पेरेंट्स का क्या रहा आपको? पेरेंट्स का मुझे हमेशा सपोर्ट रहा, टाइम पे आते थे, टाइम पे लेके जाते थे, जब भी बुलाऊं सुबह 6 बजे तो 6 बजे रोड ट्रेनिंग के लिए आते थे, जब भी बुलाऊं तभी आते थे, और पेरेंट्स हमारे इतने अच्छे हैं कि बहुत सारा सपोर्ट मिला. वर्ल्ड रिकॉर्ड के टाइम पे भी
कि किसी को ज़रूरत लगी पानी का या ग्लूकोन डी का वगैरह, तो ये लोग सप्लाई करते थे हम लोगों के पीछे। बहुत भागदौड़ की हम लोगों के पेरेंट्स ने और हमारे प्रिंसिपल्स और ट्रस्टीज लोगों ने हमको बहुत सारा सपोर्ट किया, स्कूल में प्रैक्टिस करने के लिए जगह दी, इसकी वजह से ये रिकॉर्ड सक्सेस हो पाए। ये रिकॉर्ड होने के बाद मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर दोबारा मौका मिले तो हम लोगों की वापस टीम दूसरे वर्ल्ड रिकॉर्ड गिनीज बुक रिकॉर्ड के लिए दोबारा मैं ज़रूर लेके जाऊँगा। आज ये बार हम लोग खाली 14 स्टूडेंट लेके गए। मैं चाहता हूँ कि कम से कम ये स्कूल के मोर देन 50 स्टूडेंट मैं लेके जाने की कोशिश करूँगा। मैं उसके पहले संक्षिप्त में कुछ स्कूल के बारे में बताना चाहूँगा, इस प्रोग्राम के बारे में। आज आचार्य महाप्रज्ञ विद्यानिधि फाउंडेशन के अंतर्गत महाप्रज्ञ पब्लिक स्कूल में आज इस प्रोग्राम का आयोजन हुआ है। इसमें अनुवर्त स्थापना के 69वें वर्ष के स्थापना के उपलक्ष्य में यह कार्यक्रम आयोजित किया गया है। इसमें महाप्रज्ञ पब्लिक स्कूल और अनुवर्त समिति मुंबई ये इसमें सहभागी हैं। इस प्रतियोगिता में 355 स्केटर्स ने भाग लिया था और एक रिकॉर्ड जो स्थापित हुआ है, महाप्रज्ञ पब्लिक स्कूल के 7 बच्चों को इसमें महाप्रज्ञ ये जो गिनीज बुक्स ऑफ रिकॉर्ड में उनका नाम दर्ज हुआ है। और यहाँ मुंबई से कुल 7 स्कूलें गई थी और अन्य स्कूलों के भी बच्चे आए हैं, परंतु सबसे ज़्यादा बच्चे महाप्रज्ञ पब्लिक स्कूल एक नया कीर्तिमान एक इस स्कूल के इतिहास में स्थापित हुआ है। ये जो फाउंडेशन है आचार्य महाप्रज्ञ विद्यानिधि फाउंडेशन, हमारे आचार्य महाश्रमण जी अहिंसा यात्रा पे हैं और नैतिकता, नशा मुक्ति और सद्भावना, ये 3 उद्देश्यों को लेकर के और वो यात्रा कर रहे हैं। करीब मैं समझता हूँ 10,000 किलोमीटर से ऊपर, 16-17,000 किलोमीटर से ऊपर की वो यात्रा संपन्न करेंगे। और मैं समझता हूँ कि और उनके जो विचार हैं, उनके जो उन्होंने जो हमको बताए हैं कि किस तरह से बच्चों में अच्छे संस्कार उनमें बीजारोपण हो, और हम उसी दिशा में प्रयत्नशील हैं। अनुवर्त जिसका मैंने आपको जिक्र किया, उसके एक आचार संहिता है, ये पैम्फलेट अगर किसी को नहीं मिला हो तो आप ले लें। इस अनुवर्त संहिता में करीब 11 जो हैं ये उपनियम हैं, नियम हैं, इनको अगर आदमी जीवन में पालन करे तो मैं कहता हूँ और किसी को कुछ भी उसको समझने की या उसमें अपने आप ही अच्छे संस्कार रहेंगे, अच्छा नागरिक बनेगा। मैं समझता हूँ कि आज महाप्रज्ञ पब्लिक स्कूल के लिए एक गौरवशाली दिन है कि हमारे छोटे छोटे नन्हे मुन्ने बच्चों ने एक नया कीर्तिमान स्थापित किया। इट्स अ ग्रेट डे ऑफ ऑनर फॉर महाप्रज्ञ पब्लिक स्कूल। आवर स्टूडेंट्स हैव क्रिएटेड अ वर्ल्ड रिकॉर्ड। द मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट्स फॉर दिस रिकॉर्ड हैव कम फ्रॉम आवर स्कूल, इवन दो देयर वर 400 स्टूडेंट्स ऑल ओवर। इट्स अ क्रेडिट टू द कोच द्वनित रेले, द पेरेंट्स and of course the students, and the school has been always supportive of all his work, and he is a role model for commitment and perseverance. We are very happy that Relay has been able to send so many students for creating such a world record. Initially we had 1 or 2 students. Now every student in Mahapragya is learning to skate and they are really reaching great heights, which is a great honor for all of us. And today, incidentally, is the Anuvrat Sthapana Divas, which is a very holy communion of the mind and the body. We congratulate everyone for this wonderful effort, and we hope that we reach greater and higher heights. Congrats once again to all. Thank you, ma'am. ये सुपर सॉकर टूर्नामेंट सीजन 2 है
जिसमें आप देखिए जैसे इंडिया में या मुंबई में हम लोग ज़्यादा क्रिकेट पे ध्यान देते हैं, पर हमको ये भी पता है कि जो यंगर जनरेशन है वो आज फुटबॉल में भी काफ़ी इंटरेस्ट दिखा रही है। तो बॉल पार्क एंटरटेनमेंट विद रौनक दफ्तरी हमने टायर किया है। मुंबई रफ्तार न्यूज़ की खबरें पसंद आने पर हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें।